Today we learn birds name. तो there are birds name. तो let's start. तो बच्चों आज सीखेंगे पक्षियों के नाम। स्पैरो, SPARRO, स्पैरो। स्पैरो मीन्स चिड़िया। हमिंग बर्ड, HUMMINGBIRD, बर्ड, हमिंग बर्ड। गुंजन पक्षी। तो हमिंग से क्या होगा? गुंजन। बियर्ड से होगा पक्षी, तो ये गुनगुनाता रहता है, तो उसके नाम गुंजन पक्षी है। क्रो, क्रो मीन्स कौवा। CROW, क्रो, क्रो मीन्स कौवा। पिजियन, PIGON, पिजियन मीन्स कबूतर। hen, HEN, hen मीन्स मुर्गी। ईगल, EAGLE, ईगल मीन्स गरुड़ या फिर बाज। स्वान, स्वान मीन्स हंस। पैरट, पैरट मीन्स तोता। PARROT, पैरट मीन्स तोता। OWL, ओल, ओल मीन्स उल्लू। पीकॉक, PEACOC, पीकॉक, पीकॉक मीन्स मोर। DUCK, डक, डक मीन्स बत्तख। DUCK, डक, डक मीन्स बत्तख। CRAN, क्रेन, क्रेन मीन्स सारस। क्रेन, क्रेन मीन्स सारस। वल्चर, VULTUR, वल्चर, वल्चर मीन्स चील या फिर गिद्ध। स्पैरो, स्पैरो मीन्स चिड़िया। हमिंग बर्ड, हमिंग बर्ड मीन्स गुंजन पक्षी। क्रो, क्रो मीन्स कौवा। पिजियन, पिजियन मीन्स कबूतर। hen, hen मीन्स मुर्गी। ईगल, ईगल मीन्स बाज। स्वान, स्वान मीन्स हंस। पैरट, पैरट मीन्स तोता। owl, owl means ullu. Peacock, peacock means more. DUC, duck, duck means batak. Crane, crane means saras. Vulture, vulture means चील या फिर गेंद। वल्चर मीन्स चील या फिर गेंद। तो बच्चों चैनल सब्सक्राइब कर लो, जो नीचे लाल बटन है उसको दबा दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।